So hello guys, welcome back to our new video on my YouTube gaming channel। तो guys आज हम लोग खेलने वाले हैं शॉट गन ब्लिट्स। बड़े मज़े का मोड है। आप सब बहुत टाइम पहले एक बार फ्री फायर के अंदर आया था, मैं ये पहले भी खेल चुका हूँ, तो बहुत मज़े का मोड है। बस यही है आज की वीडियो। तो सारे के सारे बंदे वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करेंगे ताकि मुझे बंदे और ज़्यादा मारें। और गाइस काफ़ी मेहनत के बाद उसने आखिरकार मुझे मार ही लिया। अफसोस होता है यार। बंदे यहाँ पे शायद कोई किंग है, किंग। लेकिन पहले एकदम और इसी के साथ ही हमने किंग को एलिमिनेट कर दिया। ट्रिपल किल हमारी भाई साहब। ओपी बोलते ट्रिपल किल। क्वाड्रा किल। पेंटागो भाई 5 किल्स एक साथ आपके भाई ने कर लिया। इसी बात में सारे के सारे बंदे लाइक कर रहे हैं और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी हो रही है। कुछ समझ नहीं आ रही और बिल्कुल नहीं समझ आई कौन सा बंदा कहाँ से किसको। और इसी के साथ ही हमारी 8 किल्स हो चुकी हैं। ओ गाइस उसके पास मेरे ख्याल से डबल अमाउंट 70 उसने। ओ भाई साहब एक और किल। ये अंदर बंदा कहाँ पे जा रहा है। ओ गाइस लेकिन फिर भी ठीक जा रहा है अभी फिलहाल। मैं कहाँ गया बंदा? अभी तो यहाँ पे था। अच्छा बंदी है। और किल हमारी यहाँ पे 12 हो चुकी हैं बड़े मस्त तरीके से। ओ गाइस उसकी हेल्थ बिल्कुल थोड़ी सी रह गई थी। कोई नहीं। ओ गाइस बिल्कुल हेड। ये कैसे हो सकता है? ओके अच्छी गेम जा रही है। फिर फर्स्ट वाले को 25 26, फर्स्ट वाले को पहले जो 27 28।
माई 15 किल लूँगा। फर्स्ट वाला गया भाई साहब, लेकिन यह फर्स्ट वाला प्रो बहुत होता है। फर्स्ट वाले को 29 किल्स बस क्या, बट एक ओ भाई साहब कोई नहीं, माई 15 किल्स हो चुके हैं। इसी बात पे सारे के सारे बंदे वीडियो को लाइक करके चैनल को, बल्कि मैं कह रहा हूँ हम ना एक और मैच लगा देते, क्योंकि मैच काफ़ी छोटा गया है। हम 4th नंबर पे रहे हैं, फिर भी 4th नंबर पे आपका भाई, लेकिन फिर भी काफ़ी छोटी वीडियो बन गया, तो हम लगाएंगे एक और मैच शॉर्ट गन ब्लिट्स का ही। तो लगाते हैं जल्दी से स्टार्ट। तो अगर आपको ज़रा भी मज़ा आ रहा हो अभी तक वीडियो में, तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कर दें प्लीज़। आस पास पीछे तो कोई बंदा नहीं है, अगले पे जाना पड़ेगा। ओ भाई साहब हेड पड़ा है। ओ भाई दो, बिल्कुल वो गया ही था काम से वैसे तो, लेकिन चलो खैर है, छोड़ना तो नहीं हमने। डबल किल हो चुके हैं यहाँ पे हमारी। फर्स्ट वाले के अभी तक 4 किल्स हैं, बड़े 5 किल्स हो गए फर्स्ट वाले के। ओ भाई मार दिया। तो हम भी यहाँ से चलते हैं। फर्स्ट वाला पीछे। ओ भाई फर्स्ट वाला तो ओ भाई से अब यार ऐसे दुख भी बहुत आता है। ओ भाई साहब मेरी इतनी सी हेल्थ चटनी थी। हर बार ये टेक्निक काम नहीं करी थी। 7 किल्स हो चुके हैं हमारी बड़े मस्त तरीके से। आप ज़रा भी 1 मिनट बंदा काम पे। सॉरी गाइस यार, बंदे इस बार बहुत प्रो हैं। हेडशॉट। ओ भाई यार चलो किंग को तो एलिमिनेट कर दिया ना, किंग को तो एलिमिनेट कर दिया। इस बार किंग कहाँ पे यार, वो कौन इतना गुस्सा आता है ना वो कौन पे। किंग यहाँ पे आ रहा है। ओ वो किंग क्या चीज है। यार किंग तो भैया मचा रहा है।
इस बार का किंग की हमसे 7-8 बंदों को अकेला खेल रहा है। नूब्स। ओ भाई हेडशॉट। मैंने कहा था यहाँ पे कोई ना कोई तो बंदा लाजमी आता है। कहाँ पे गया बंदा? ओ ओ भाई मैंने पता नहीं एक साथ कितनी ज़्यादा किल्स कर ली हैं। ओ भाई साहब, सारे के सारे बंदे इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। फर्स्ट वाले के लेकिन यार गाइस फिर भी 27 किल्स, अब हम 28 किल्स हो चुके हैं। यहाँ पे है किंग। ये क्या हुआ? हमें हाल में किंग को रोकना पड़ेगा सबसे पहले। और गाइस पिछले मैच में हम लोगों ने 15 किल्स किए, इस मैच में हमने 18 किल्स किए। उम्मीद है आपको मज़ा आया होगा। सारे के सारे बंदे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।